गाइस, इस लड़की की मैरिज एनिवर्सरी होती है और ये लड़की अपने पति को मारने का एक अच्छा प्लान बनाती है। पहले केक लेके आती है और केक में जहर का इंजेक्शन लगा देती है। तभी इसका नौकर ये सब करते हुए देख लेता है। फिर ये नौकर जाकर अपने मालकिन को बता देता है। जब तक ये लड़की अपने पति को केक खिलाने वाली ही दोस्तों होती है वीडियो तभी लास्ट उसकी माँ तक आकर देखना। केक को अगर गिरा देती मजा आए है तो और चैनल को कहती है, सब्सक्राइब बेटा ये करना केक मत और खाओ, डेली इसमें वीडियो जहर इसने देखने के मिलाया लिए है। ऐसे फिर वीडियो ये देखना लड़की मेरे कहती चैनल है, पर। मैं भला आपको क्यों मारूंगा, ये सब झूठ बोल रहे हैं। उसके बाद इसका नौकर बोलता है, अगर इसमें जहर नहीं है तो तुम इस केक को खाकर दिखाओ। लेकिन यार आगे इस लड़की के साथ जो हुआ उसे देख कर कसम से यार तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। उससे पहले माँ के लिए तो वीडियो सभी लाइक दोस्तों कर देते हैं, लेकिन आज देखते वीडियो हैं पर पापा के लिए कमेंट भी वीडियो को जरूर लाइक करें करके ताकि चैनल को मेरे और सब्सक्राइब रीच कौन बढ़े करेगा। और गैस, आप ये लड़का सभी का इसे केक सपोर्ट खिलाने मिलता लगता है, रहे। फिर ये लड़की बता देती है इसमें जहर है।